क्या नाम है आपका? रुबैदा जी। कहाँ से आए हो? रामपुर जंगी से। आपको क्या दिक्कत थी मेरे पास आए तब? जी खांसी थी मुझे। कितने दिन से? 7 महीने हो गए जी मुझे। कहाँ कहाँ दवाइयाँ खाई? जी कालका भी से भी खाई दवाई, फिर हम्म। जोर से भी खाई थी, हम्म। और जी तुम्हारी 6 में से भी खाई थी, हम्म। और मड़ा वाले से भी खाई। हम्म। उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। अच्छा, और आप मेरे पास आए? अब तुम्हारे पास आई थी मैं। हाँ, तो कितने दिन दवाइयाँ खाई आपने? 5 दिन दवाई खाई थी। कितनी पुड़िया खाई? जी तुम्हारी 10 पूरी खाई मैंने। उसके बाद बिल्कुल ठीक हो? बिल्कुल ठीक जी। 100%? ठीक। ओके।